अभी हमने जो है वो सौरभ जी का फार्म विजिट करवाया, बहुत बढ़िया इनका फार्म है। अभी इनके फार्म पर जो कैबिन की संख्या है वो 45 है, जिसमें से 30 कैबिन जो है वो फैरोइंग पेन है और जो 15 कैबिन है वो ग्रुप पेन है, चाहे उसमें गिल्ट रख लो, चाहे प्रेग्नेंट रख लो, चाहे पिगलेट रख लो। तो ओवरऑल सौरभ जी आपका 5 महीने का जो तजुर्बा हो चुका है पिग फार्मिंग में, और सौरभ जी ने लास्ट सितंबर 2018 के ट्रेनिंग बैच का अगर आप फीडबैक देखेंगे तो आप इनका फीडबैक देख सकते हैं। इनका एक हाथ में जो है फ्रैक्चर आया था उस टाइम में। तो अभी आप जो है 5 महीने से इस फार्मिंग में आए हैं, तो आपका क्या अनुभव है और आप इसके अलावा और क्या क्या काम करते हैं? आपका बेसिकली लाइव स्टॉक में और भी बहुत सारा एक्सपीरियंस है, तो लाइव स्टॉक इसके अलावा आप क्या क्या करते हैं वो आप हमें हमारे व्यूअर्स को खुलकर बताएं। इसके अलावा हमारा एक डेयरी फार्म है, उसमें लगभग 100 की कैपेसिटी की अभी तक जो है भैंस है वो। अच्छा, आपके पास 100 जो है वो भैंसें हैं? अभी तक फिलहाल हमने एक शेड और लगा दिया जो 100 का है, और लगभग 150 के आसपास हम भैंस अभी चला रहे हैं फिलहाल जो फार्म है। बहुत अच्छी बात है। तो उसका क्या है कि वो भी उसका अपना दूध की दृष्टि से काम है भैंस का। बहरहाल जो ये काम है 5 महीने से हम इसको कर रहे हैं कि मांस का उत्पादन की दृष्टि से पहले ही जानवर शायद दुनिया में ऐसा होगा कि जो इतनी तेज़ी से ग्रोथ करता होगा, और उसके ब्याने का जो टाइमिंग है और जो कैपेसिटी है बच्चे देने की, तो वो शायद इतना किसी में मिलेगी नहीं। तो ये मांस की दृष्टि से अगर करना है आपको बिजनेस, तो शायद पूरी दुनिया में नंबर 1। बहुत अच्छी बात है। अभी आप इसमें क्या आपका अनुमान देख रहे हैं कि इस साल के एंड तक या 2020 के एंड तक आप इसमें क्या इनकम ले लेंगे, कितना आप इसमें प्रॉफिट ले पाएंगे? आपका जो अभी तक आपने पैमाना लगाया है। मुझे लगता है कि 61 फीमेल से हमने शुरू किया था और 10 मेल से इकट्ठा से। 61 फीमेल और 10 मेल से इन्होंने बेसिकली स्टार्टिंग की थी। तो उसको मुझे लगता है कि अंत तक हम क्या है कि अभी शुरू में सेल करने के विचार में थे, मन था हमारा कि इनको सेल कर दें जो बच्चे इनसे हुए। फिर हमें लगा कि यार जो है अगर 5-7 महीने हम इसको पाल रहे हैं तो और 3-4 महीना और पाल के इनसे एक बार बच्चे और ले लिए। बिल्कुल, तो इस हिसाब से हम काम कर रहे हैं। तो अभी तक हमें सेल वैसे कर देने थे, बच्चे हमारे पास काफ़ी हैं, 150 के आसपास हैं। और फिर हम इसको रोक के और एक बार इनसे जो है एक बार बच्चे लेने के बाद और फिर इनको सेल करेंगे, तो लगभग जनवरी-फरवरी तक हमारा एवरेज है कि लगभग 250 के आसपास हम बड़े जानवर सेल करते हैं। इनको लगभग 100 kg के आसपास बना। अब 250 जानवर सेल करने के जो है वो आपने विचार बनाया? हाँ, उसका लगभग आपने क्या पैमाना रखा है? उस समय क्या रेट आप बेचेंगे प्रति किलो? उसका लगभग सर्दी है तो सर्दी में तो थोड़ा सा इसका अब करता है जो है रेट 5-7 रुपये 10 रुपये का अंतर पड़ेगा। लगभग 130 रुपये kg के हिसाब से हमारा चला जाना चाहिए, जहाँ जो जिनसे बात हुई है व्यापारियों से। तो अब आप लगा लीजिएगा कि लगभग 250 हैं, तो मैं मानता हूँ जो है 23-24 लाख के तो कम से कम बिकने चाहिए। तो 25 लाख का एक एवरेज है कि 25 लाख मुझे जो है जनवरी तक इनसे मिल जाएगा। आप ये मानते हैं कि 25 लाख रुपए आप इनकम ले लेंगे, उसमें आपका खर्चा कितना होगा लगभग राउंड? खर्चा क्या है कि अभी तो हमें जो है थोड़ा फीड पे हमने इसको रखा, तो फीड पे लगभग मान के चलें कि लगभग 70% तक खर्च हो जाता है। 60 से 70% तक फीड पे मुझे लगा कि खर्च है। 60% माने मोटे तौर पर? मोटे 60 माने, और कुछ मेडिसिन वगैरह या ये जितना भी आयरन डोज है या जो भी इनको वैक्सीनेशन है, उससे सब मिला के लगभग 6500 मान सकते हैं। 10,000 का बिका तो 6500 आपका खर्च मान सकते हैं फीड पे। अब हम आने वाले टाइम में जब इतना बड़ा इसको फार्म बना रहे हैं तो हम फीड खुद बनाएंगे, तो उसमें लगभग 50-50 का तो फ़र्क पड़ेगा ही। तो जब मार्जिन कुछ ज़्यादा होगा, अभी मुझे लगता है कि लगभग 8 से 10 लाख रुपये तक अभी बच जाना चाहिए अगर 25 के सेल होंगे। बहुत अच्छी बात है। आपका जो है वो फ्यूचर प्लान क्या है कि अभी आपके पास लगभग है 100 हैं, लगभग 60। हाँ जी। तो इन फ्यूचर आप कितनी 100 का यहाँ पर प्रबंध कर सकेंगे जो बच्चे देने के काम में है? हमारा इस फार्म को लेके जो कैपेसिटी हम सोच रहे हैं कि लगभग 2 एकड़ में ये बना हुआ है, उसका हाफ पोर्शन से थोड़ा सा ज़्यादा सेड का हमने छोड़ रखा। ठीक है, कि हाफ से ज़्यादा पे सेड ही सेड बन जाएगा।
तो अब मुझे लगता है कि लगभग 250 या फिर 200 फीमेल इस फार्म पे मैं रख सकता हूँ और उनके बच्चे देने के बाद उन्हें बड़ा करके बेचने का जो है विचार है। तो लगभग 200 से 250 के बीच में फीमेल मुझे यहाँ रखनी अगले 200 से लेकर 250 100। हाँ बिल्कुल, बहुत बढ़िया। तो आपका आपने अपना व्यक्तिगत एक्सपीरियंस बताया। अब जो इस फील्ड में नए लोग आ रहे हैं, जैसे कि जो आपके वीडियो देख रहे हैं वो बिगिनर्स हैं, उनको कुछ पता नहीं है, तो आपके विचारों में उनको आप क्या क्या जो है वो मशवरे देना चाहेंगे, क्या क्या आपको सलाह देना चाहेंगे? आप थोड़ा वो खुल कर बताएं। सलाह है कि जो है आपके यहाँ से मैं ट्रेनिंग किया हुआ हूँ सितंबर बैच में, तो मतलब मुझे बहुत अभी तक आपका रेस्पॉन्स मिल रहा है। ये सबसे बड़ी बात है कि शायद ही कहीं जाके मिलेगा। तो भाई आप जहाँ भी ट्रेनिंग करोगे या जहाँ भी आपने सीखा, उसके बाद सब वही है, 1-2 महीना तक ज़्यादा से ज़्यादा रेस्पॉन्स करेंगे, वो भी फ़ोन पे। और आपका हमने लगभग ये समझ लो कि महीने भर में लगभग 30 दिन में 30 ही दिन बाद रेस्पॉन्स लिया हो। तो आपके यहाँ से काफ़ी मदद मिली हमें। और जानवर जो हैं सारे आपके दिलाए हुए हैं, तो सब अच्छे जानवर हैं। अभी तक किसी में कोई बीमारी नहीं है। जो ग्रोथ है शारीरिक वो सबकी ठीक है। कोई जो है अनफिट जानवर नहीं है, कटा फटा। तो सब जानवर भी हमें अच्छे मिले आपसे, और जो है अपना आपने मदद भी हमारी काफ़ी करी। तो आपके यहाँ से ट्रेनिंग करके जा रहा है तो जाहिर सी बात है कि आप उसको रिस्पॉन्स करेंगे ही करेंगे। तो उन लोगों के लिए तो परेशानी है नहीं। बहरहाल जो कहीं और से भी देख रहे हैं या सीख रहे हैं या करना चाह रहे हैं, तो सावधानी इसमें वही है कि सब जो भी जानवर लेंगे उसका थोड़ा देखना कि जो उसमें बीमारी या फिर वो फीड पे है या वेस्टेज पे है या फिर अपना उसमें वो प्योर है। कुल मिलाकर इनका कहने का मतलब है कि आप विश्वसनीय फार्म से लेंगे, हाँ, तो आप उसमें बेहतरीन आउटपुट प्राप्त करेंगे। और मोस्टली आपका क्या मानना है कि क्या इसको विदाउट प्रशिक्षण या विदाउट ट्रेनिंग क्या हम इस काम को स्टार्ट कर सकते हैं? नहीं, इसमें क्या है, कुछ चीज़ें हैं कि वो आपको सीखनी ही पड़ेगी। कुछ चीज़ें हैं कि चलो भाई एक चीज़ है कि पानी पिलाना तो कोई न ज़्यादा कोई बड़ी बात नहीं। बहरहाल कुछ चीज़ें ऐसा हैं कि बधियाकरण हो गया या फिर सही टाइम पे इन्हें जो है ज्ञापन कराना हो गया, क्रॉसिंग डिलीवरी हो गई, कैसे क्या सावधानी रखनी, बच्चे को कब क्या टीकाकरण करनी, तो उसको लेके तो आपको सीखना ही पड़ेगा। तो ज़रूरी है, ट्रेनिंग तो बहुत ज़रूरी है। और सारे अगर कोई समझदार आदमी है और करना चाह रहा है, और इतना तो नॉर्मल जाहिर सी बात है कि वो ट्रेनिंग लेगा ही लेगा। बहुत अच्छी बात है। अभी आपने 45 कैबिन है, इसके अलावा जो नेक्स्ट कैबिन्स हैं वो आप कब बना रहे हैं, कब कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर रहे हैं? वो हम करेंगे, अभी क्या है बरसात लगी हुई है थोड़ा सा, तो हम करेंगे उसको अगस्त के बाद शुरू करेंगे। और लगभग उसमें 150 के आसपास हम पैन बनाएंगे। 150 पैन आप और बनाएंगे? हाँ। वो किस थ्योरी से बनाएंगे, इसी थ्योरी से या फिर क्लोज थ्योरी से? क्लोज वाली, बस लोहे का सेटअप। अच्छा, बिल्कुल। ओवरऑल इस फार्म में आप एक समय में कितने पशु रखना चाहते हैं? लगभग छोटे बड़े सारे साथ मिला के, बिल्कुल छोटे बड़े साथ मिला के लगभग 1000 प्लस। 1000 प्लस आप नेक्स्ट ईयर में अचीव कर लेंगे? हाँ जी, बिल्कुल कर लेंगे। बहुत अच्छी बात है। आपका इसमें कोई बुरा अनुभव रहा हो या फिर कोई ऐसी चीज़ जो आप शेयर करना चाहेंगे? बुरा अनुभव तो कुछ नहीं, क्योंकि इसकी मार्केटिंग सबसे पहली बात है। जिस व्यापार को हम कर रहे हैं उसकी मार्केटिंग सबसे पहले है, तो मार्केटिंग सबसे बढ़िया है, तो बुरा व्यवहार तो उसको लेकर कुछ है नहीं। एक मैं आपसे अहम सवाल पूछना चाहूँगा। देखो, ये जो नया आदमी कोई वीडियो देख रहा है उसके जहन में पहला क्वेश्चन होता है कि क्या ये बिकेगा, और बिकेगा तो क्या किस रेट में बिकेगा। ये एक आम बंदे का क्वेश्चन है, तो आप इसका क्वेश्चन आप अपने एक्सपीरियंस से आप इसका जवाब दें। बिकने का तो क्या है कि बिकेगा तो मतलब इतना कि आपके पास शायद मिलेगा ही नहीं इतना। कहना चाहें तो अभी हमारे पास जो है फ़ोन आए थे, तो वो लगभग 500 बड़े जानवर की डिमांड थी, जो कि हम और हमारे जैसे 4-5 फार्म में शायद पूरा न कर पाएं, इतने बड़े स्तर के। तो मार्केटिंग तो बहुत बढ़िया है, ऐसा कुछ नहीं है। लोग बाग जो है बस। तो आपका जो है वो इसमें पोर्क इंडस्ट्री में आप इसमें जाना चाहेंगे, और जाना चाहेंगे तो किस हद तक जाना चाहेंगे? हमारा एम जो है मेन क्या है कि इसको पाल कर और जो है लाइव बेचने का नहीं है। इसको क्या करेंगे कि आगे चल के जब हमारे पे कैपेसिटी होगी बहुत ज़्यादा, जिससे हम लगभग एक काफ़ी एरिया की खपत को पूरा कर सकें, तो फिर उसके बाद जो है एक्सपोर्ट करेंगे इसे।
अच्छा, आपका मकसद लाइव बेचने का नहीं है, आपका मकसद इसको स्लॉटर करके फ्रीजिंग करके आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं। दरअसल इसमें सही जो इनकम है वो उसी चीज़ में है कि आप जैसे कि लाइव स्टॉक में आप इसको 130 रुपये बेच लेंगे यहाँ पर लोकल मार्केट में। अगर आप चले जाएंगे नॉर्थ ईस्ट इंडिया में तो आप 150-60 रुपये में प्रति किलो में बेच लेंगे। अगर यूके में जो है मैंने अभी देखा था, एक जो है जानकारी ली थी, तो 1500 रुपये केजी का मीट है। अच्छा, जो इंग्लैंड का जो रेट है वो लगभग 1500 रुपये प्रति किलो। बहुत अच्छी बात। तो आप कितने समय में इस तरफ रुझान कर लेंगे कि आपका जो है वो पोर्क है वो आउट ऑफ इंडिया एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा? मेरे हिसाब से जो है 2-3 साल तो लगभग इसमें लग ही जाएगा, क्योंकि 1 साल तो उसको बड़ा करने में लग जाएगा, 1 साल अपना जो है सिस्टम। कुल मिलाकर आपका एक मास्टर प्लान है कि आप इसको एंड प्रोडक्ट बनाकर ही बेचेंगे। बिल्कुल। बहुत अच्छा। इनका जो हमने व्यक्तिगत एक्सपीरियंस, पर्सनल एक्सपीरियंस लिया, उम्मीद करते हैं हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा ग्राउंड रिपोर्ट देने की कोशिश की हमने, और उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा। सौरभ जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने अपना फार्म जो है विजिट करवाया। और सौरभ जी के बारे में आपको बता दूं, ये हमारे जो हैं वो बेस्ट स्टूडेंट हैं और बहुत ही ज़्यादा हमारी कनेक्टिविटी रही है। और इनसे मैं सोशल मीडिया के माध्यम से भी एक वादा करता हूं कि हम आपसे हमेशा जुड़े रहेंगे। आपको कोई भी किसी प्रकार की प्रॉब्लम होगी, खासतौर पिगरी के रिलेटेड, तो इसमें हम आपका हमेशा साथ देंगे। और जो नए मेरे भाई हैं, नए मेरे मित्र हैं जो इस पिगरी फार्म में आना चाहते हैं, तो आप इसकी ट्रेनिंग ले सकते हैं। इसका ट्रेनिंग का जो डिटेल है वो नीचे दिए गए वीडियो में दिए गए डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं। इसमें क्या डेट है उस समय की ट्रेनिंग की और क्या जो है वो इसकी प्रोसेस है। तो आप ट्रेनिंग लेकर इस काम को स्टार्ट कर सकते हैं। ये कोई इतना पेचीदा काम है नहीं, ये बड़ा ही सिंपल काम है। जैसे कि हम नए नए फार्मरों से आपको मिलवाते हैं और उनका एक्सपीरियंस आपको बताते हैं। तो हम उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि नए फार्मरों तक ये वीडियो पहुँचे। और खूब सारे कमेंट करें। आप अपना कोई भी क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में डालकर पूछ सकते हैं और आपको उसका जवाब मिलेगा। आपका दोस्त बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू।